मेरे नबी ने फरमाया इशा के बाद कोई मजलिस नहीं है, सो जाओ, तहज्जुद में उठो। 12 बजे के बाद जो आदमी सोते हैं उनके जिस्म की रिपेयर होती नहीं है। जो दिन में सोते हैं उनके जिस्म, नींद मिस्त्री है, प्लम्बर है, आपके पूरी बॉडी की रिपेयर करता है नींद का निजाम। लेकिन जब आप 12 बजे के बाद सोते हैं या फजर के बाद सोते हैं, वो काम ही नहीं करता, वो कहता मेरी छुट्टी मैं नहीं करना। जब आप 10 बजे सो जाते हैं वो पूरा एक्टिव हो जाता है, पूरे जिस्म को चुस्त कर देता है। जब आप सुबह 4 बजे उठो, 5 बजे उठो तो आप ताजा होगे। रात का जागना, दिन का सोना, नहूस